वेलकम टू माय चैनल दैट इज़ औषध शास्त्रा। मेनली इसमें बात करने वाले हैं कफ के बारे में। उसके टाइप कौन से होते हैं, डिपेंडिंग ऑन टाइप आपको पर्टिकुलर सिरप में कौन से कंपोजिशन देख के वो पर्टिकुलर सिरप लेनी चाहिए और कौन सा आपके लिए बेस्ट होगा, ये बात करेंगे मेनली। तो डायरेक्टली जंप होते हैं। कफ में दो टाइप रहते हैं, वन इज़ ड्राई कफ और वेट कफ। ड्राई कफ को यूजलेस भी कहा जाता है मेनली डॉक्टर लोगों के टर्म में, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म में भी रहा तो कुछ ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करता। पर वेट कफ में, ये वेट कफ यानी गीली खांसी, इसमें आपकी खांसी से जब भी खांसी हो रही तो ब्लड प्लाज्मा स्पूटम या कुछ भी ऐसा गले से निकल रहा तो उसको वेट कफ बोलते हैं। ड्राई कफ को अपन सप्रेस कर सकते हैं, पर वेट कफ को सप्रेशन इज़ नॉट डिज़ायरेबल। ये मेन डिफरेंस है ड्राई और वेट कफ में। ड्राई कफ में पहले ड्राई कफ की बात कर लेंगे, देन वेट कफ में एंटर होते हैं। ड्राई कफ में एंटीटसिव का यूज़ करते हैं अपन। एंटीटसिव का दो एक्शन रहते हैं, ये सप्रेस करते हैं कफ बाय डायरेक्ट एक्टिंग ऑन सीएनएस, सीएनएस में एक्ट करते हैं, एक है। सेकेंड है इनहिबिटिंग कफ इम्पल्स इन रेस्पिरेटरी ट्रैक, रेस्पिरेटरी ट्रैक में कफ इम्पल्स को इनहिबिट करते हैं। और जंप होता है कि आपको पर्टिकुलर सिरप में अभी ड्राई ड्राई कफ है, आपको सूखी खांसी है, तो आपको पर्टिकुलर फार्मेसी में जाके आपको देखना है कि सिरप में कंपोजिशन देखना है कि उसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, फिनिलेफिनेफ्रिन और क्लोरफिनिरामाइन, ये तीन ड्रग है कि नहीं, आपको देखना है। ड्रग यानी कंपोजिशन है कि नहीं पर्टिकुलर सिरप में, तो ये देखना है तीन। अगर पर्टिकुलर सिरप में तीन कंपोजिशन है तो वो आपके लिए बेस्ट है सूखी खांसी के लिए। ठीक है, तो मैं नाम भी बता देता कि ये सिरप कौन से आइडियल है फॉर सूखी खांसी के लिए। सिरप एलेक्स, सिरप चेरी कॉफ, सिरप एम्ब्रोलाइट डी प्लस, ये तीनों सिरप में ये तीन कंपोजिशन है और ये आइडियल सिरप है फॉर सूखी खांसी। देन गीली खांसी में वेट कफ जिसको बोलते हैं अपन, उसमें एंटर होते हैं। वेट कफ में एज वी अंडरस्टूड कि सपरेशन इज़ नॉट डिसायरेबल। अगर लॉन्ग लॉन्ग टर्म में रहा ये तो कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकता, इसलिए जब भी वेट कफ रहा तो डॉक्टर के पास ही नहीं, अभी बात ही कर रहे हैं कि सिरप के, ये सिरप आप ले सकते हैं डायरेक्ट बिना डॉक्टर के पास जाए। तो मेनली इसमें एक्सपेक्टोरन का यूज़ करते हैं अपन। एक्सपेक्टोरन का काम ही है कि वो ब्रोंकियल सेक्रेशन को इंक्रीज करता, सेकेंड है विस्कोसिटी को लोअर डाउन करता। ये दो मेन एक्शन है उसके। देन कंपोजिशन फॉर वेट कफ, ड्राई कफ के लिए हो गया। अभी वेट कफ के लिए कंपोजिशन आपको क्या क्या देखना है ये बात करेंगे। कंपोजिशन आपको देखना है कि एम्ब्रोक्सोल, गाउफिनिजिन, टर्ब्यूटालिन, एम्ब्रोक्सोल, गाउफिनिजिन, टर्ब्यूटालिन, ये है कि नहीं उसमें पर्टिकुलर सिरप में। अगर पर्टिकुलर सिरप में ये तीन बातें, ये तीन कंपोजिशन है, कंपोनेंट है, तो वो एकदम बेस्ट है फॉर वेट कफ के लिए। नाम ले रहा पर्टिकुलर सिरप, आइडियल सिरप, उसमें सिरप एम्ब्रोलाइट एस। सूखी खांसी में एम एम्ब्रोलाइट डी प्लस था, इसमें एम्ब्रोलाइट एस है। ठीक है, देन सिरप ब्रोजेडेक्स सेकंड, देन थर्ड सिरप कैप्सलॉप ए। ये तीन सिरप है आपको मेनली सूखी खांसी में मदद करेंगे। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर जिसको भी ये वीडियो से मदद हुई, मददगार साबित हुआ, तो इस वीडियो का होना सफल हुआ। थैंक यू टू ऑल।